हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। देखिए ये कड़ी सोजनी की फली की कड़ी है। देखिए ये देखिए बन के रेडी हो गई है। देखिए फली भी गल गई, गोश्त भी गल गया। देखिए ये देखिए आपको मैं खा के बताती हूँ कड़ी है। देखिए माशाल्लाह से देखिए गोश्त भी है। देखिए ये फली भी डाल रही सोजनी की। ये देखिए सोजनी की फली है, ये गोश्त भी है। देखिए गोश्त भी गल गया है। देखिए गोश्त भी गल गया है। देखिए इसके अंदर थोड़ा देसी घी डालेंगे खारी में, बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा दिखता माशाल्लाह। देखिए बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। माशाल्लाह बहुत अच्छा टेस्ट है। देखिए बहुत अच्छी है, सो बराबर है। देखिए गोश्त भी बहुत गल गया है। देखिए फुल वीडियो यूट्यूब पे अपलोड हो गई है। देखिए जाकर देखिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए।